हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। मैं हूं परवेज और मैं आज एक ऐसे शख्स से मिलने वाला हूं जो बहुत सारे पंछी एंड एनिमल्स, बहुत सारे जानवर के सबकी आवाज़ें वो निकाल लेते हैं। लगभग उनके 200 से 250 आवाज़ें निकालते हैं। तो आप कौन कौन सी आवाज़ें निकाल लेते हैं, जरा से हमको बताएंगे। जो मेरे पास आपका छुपा के नहीं, मैं निकाल के दे रहा हूँ साहब। तो कौवा घर में आते हैं, बुजुर्ग लोग बैठे रहते हैं तो कौवा आगाह करते हैं। तो कौवा पंछी उड़ के आता है, घर में बैठ जाता है, तो मेहमान आने के रास्ता बताता है। तो पहले लोग जान जाते कि मेहमान आने वाले हमारे घर में। कौवा बोलेगा, अब चारा पानी लेके बच्चों के घोंसले में गया। एक बाजू में बैठा है, एक के मुंह में दाना लगा रहा है, एक के मुंह में दाना। तो कौवा बोलेगा, फिर उड़ के चला जाता है। कबूतर जंगल से गई, अपने घोंसले में पहुंचा तो एक कबूतर बोलेगी नर, तो एक बोली मादे आकाशी की आवाज देते रहते हैं, अपने में जोड़े बैठकर बोलते रहे, घूम घूम कर बोलेंगे। ये कबूतर की आवाज। अब जैसे घर में बिल्ली का बच्चा दिया तो बिल्ली की आवाज आँख खुल जाने पर बच्चा चिल्लाते हैं भूख में, तो बिल्ली की आवाज बोलेंगे। तो बिल्ली आकर आंगने में कूद पड़ गई। बिल्ली बोली, वन्नी के कौन से बिलार नहीं कर पड़ा, आपस में लड़ गए। आपस में लड़ गए, बिल्ली को हो गई। अब जैसे तोता के पंछी के बच्चा पकड़ के लाए, घोंसले से निकाल कर अपने पिंजड़ों में डाल दिया, और रोज उसको खिलाए पिलाए पढ़ाते आते, मिट्टू बेटा करते करते वो ट्यूशन पढ़ रहता है। जब ट्यूशन पढ़ रहा तो सूनी जगह में जब देता कोई नहीं घर में, तो कहेगा, थोड़ा भाषा फूटना आरंभ होना चालू होता है। चालू स्टार्टिंग में तो तोता बोले, मिट्टू बेटा घर पानी पहुंचेगा। तो मिट्टू बोले, यूं से तोता बोलेगा। अब जैसे माँ जंगल से आई, माता पिता आ गए घर से, तो छोटा बड़ा लड़का एक चारपाई में लड़ रहा है, एक दौड़ के पहुंचता है तो गोदी माँ ले लेगी, एक बच्चों को भी गोद में लेगी। तो कई घाम धूप का दूध अगर बच्चा पी लिया पीते खिलाते हुए, तो बोलेगा, लैट्रिन छूट जाती है बच्चों के। कई तो पानी लेके आ दो, उसका आदत करके सारा गई। ये मिट्टू और मैना की आवाज़ है। जैसे अब ठंडी का मौसम है, कोई पड़ रहा है, जंगलों में लोखरी है, लोखरी बोलेंगे। लोखरी जब आवाज़ देगी ठंडी में तो सामने पार रख लें, उसमें मुँह धर लेगी, तो बोलती रहेगी। तो कहीं ये लोखरी की आवाज़ है। अब चूहा है भीतर बोले, तो बोले चूहा का बच्चा है, इधर साइड में लगाया। अब ऐसे आरा लगा दिया, बगल में डालकर पट्टा खींचा ना खींचा, चैन खींचा और लगा दी यहाँ से। डगर गिर गई, फिर दूसरे में लगा दिया, पेड़ को काट दिया, गिरा दिया, मोटी मोटी हड़ गया, लगा दिया, कटती चली गई जाकर। ये आरंभ से अषाढ़ में बोलेंगी। मुर्गी की चिड़िया की आवाज, की आवाज लगा गया। बकरी मेरे में जा रही, चल रही, गला में फंस रहा है, नहीं बहुत अच्छी है।
और जो 1 लाख 1 करोड़ का बिका कानपुर का बकरे की आवाज, काला वाला जो भंवरा होता है, ये भंवर की आवाज है। काला वाला भंवर की आवाज आ गई, मारे या चारपाई में घुस गया, कोठे बंगले से निकल गया आराम से, काला वाला भंवरा की आवाज है। अब चक्की वाला आवाज पहले टाइम में 50 साल पहले चाल लेंगे जब स्टार्टिंग में।